अभी कुछ बोलो, नॉर्मल आवाज है, लेकिन यही आवाज जब तुम रिकॉर्डिंग में सुनते हो तो शॉक लगता है ना। लगता है ये कैसे हो गया? तो सुनो, इसके पीछे दिमाग घुमा देने वाला साइंस है। जब तुम कुछ बोलते हो ना, तुम्हारी आवाज सिर्फ कानों तक नहीं जाती, वो तुम्हारे सिर की हड्डियों के थ्रू सीधा दिमाग तक पहुंचती है। इसी वजह से तुम्हें अपनी आवाज थोड़ी हैवी, थोड़ी डीप लगती है, एकदम मूवी की विलन जैसी। लेकिन जब तुम रिकॉर्डिंग करते हो, सिर्फ साउंड रिकॉर्ड होता है, वो हड्डियों वाली बोनस वाइब्रेशन गायब। बाकी सब लोग तुम्हारी आवाज हमेशा से ऐसे ही सुनते आ रहे हैं। रिकॉर्डिंग वाली आवाज ही तुम्हारी रियल आवाज है। सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही दिमाग हिला देने वाले फैक्ट्स के लिए।